तन्हा रात और टूटती सांसें। रात गहरी थी। घर में केवल एक मध्यम लघु दीपक जल रहा था। निशा चादरें ताने बिस्तर पर बैठी थी। उसकी आंखों में भय और बेचैनी का घना सागर था। कई रातों से नींद नाम के किसी मेहमान ने उनके घर को नहीं देखा था। पति राघव खेत में चोटिल होकर लुढ़क पड़ा था और घर की दीवारों पर कर्ज और मुश्किलों की परछाइयां लंबी हो चली थीं। बचपन से जो विश्वास उसका सहारा था, वह भी ढलते ढलते फीका पड़ता दिख रहा था। उसी क्षण जैसे किसी ने उसके कान के पास धीरे से कहा, मत डर, मैं हूं तुम्हारे साथ। आवाज सामान्य नहीं थी, वह भीतर से आई, उस अंधेरे में उजाले की तरह। निशा का दिल धक धक करने लगा। वह सोची कि कहीं वह फिर से भ्रम में तो नहीं। पर आवाज ने वही वाक्य दोहराया, मत डर, मैं हूं तुम्हारे साथ। यह आवाज किसी गुरु की प्रतीति सी थी, शांत, दृढ़ और अविनाशी। निशा ने आंखें बंद कीं और उसी क्षण उसकी यादों की खिड़की खुलने लगी। बचपन का नाम सिमरन, माँ के स्वर, घर के प्राचीन भजन और गुरुजी का एक पुराना प्रवचन जिसकी वह अब तक याद रखती थी। उसने महसूस किया कि यह केवल एक सुनाई देने वाली आवाज नहीं रही, यह अंदर की आवाज थी जिसने उसकी टूटती हिम्मत को पकड़ लिया। अगले ही सुबह निशा उठकर नदी किनारे गई जहां राघव अपने घावों के बावजूद खेतों की मरम्मत कर रहा था। उसने धीमे से कहा, राघव, कल रात किसी ने कहा, मत डर, मैं हूं तुम्हारे साथ। राघव ने केवल देखा और फिर मंद मुस्कुराया। वह जानता था कि कठिनाई में सहारा चाहिए होता है और कभी-कभी सहारा भीतर से आता है। दोनों ने मिलकर ठान लिया कि वे हार नहीं मानेंगे, वे पहले जैसा नहीं जी पाएंगे, पर वे कोशिश करेंगे। और इस कोशिश की शुरुआत थी नाम समान ध्यान के कुछ मिनट जो निशा ने एक पुरानी आवाज की तरह अपने मन में दोहराए। कदम छोटे पर आरंभ पक्का। निशा ने प्रतिदिन 3 बार 5 मिनट का ध्यान आरंभ किया। सबसे पहले सूर्योदय से पहले, फिर दोपहर में और अंत में रात को। वह किसी भाषाई मंत्र का उच्चारण नहीं कर रही थी, बस मन में धीमे से शब्द दोहराती, गुरु, साथ, और धीरे धीरे मन की हलचल थमी। राघव पहले संशय में था। उसका मानना था कि खेत, बीज, पैसे और कठोर मेहनत ही सब कुछ हैं। पर जब उसने देखा कि निशा के चेहरे पर कुछ शांति आ रही है और उसका काम करने का ढंग भी बदल रहा है, वह गुस्सा कम कर रहा, निर्णय शांतचित्त से ले रहा, तो उसने भी छुपकर बैठकर 2 मिनट के लिए आंखें बंद कर लीं। यह छोटा सा अभ्यास जल्द ही उनके घर में बदलाव की शुरुआत बन गया, वो बदलाव जो दीवारों के भीतर पनपता था। धीरे धीरे पड़ोसी भी यह नोटिस करने लगे कि उस घर में पहले जैसा रोष कम और बातचीत ज्यादा हुई। खेत की जो चिंताएं राघव के कंधों पर भारी थीं, अब रोज के छोटे छोटे कार्य, योजना और आपसी समझ से कुछ हल्की पड़ने लगीं। एक दो बार जब बारिश ने फिर से खेतों को परेशान किया, राघव ने पहले की तरह तिलमिलाकर निर्णय नहीं लिया, बल्कि शांत होकर मिट्टी की जांच की और पहले के मुकाबले संयम से बीजों की बचत की। ऐसी छोटी छोटी प्रगतियां दोनों को उत्साह देती रहीं और गांव के बुजुर्ग भी अटपटे देखते रहे, कैसे वही दृढ़ राघव अब धैर्य से काम ले रहा है। निशा की आंतरिक शक्ति बाहर दिखाई देने लगी। उसकी आवाज में सरलपन था, उसकी चाल में आत्मविश्वास। 2 महीने गुजरते गुजरते घर में एक नई ताल आ गई। सुबह सुबह का छोटा सा ध्यान, काम में संयम और शाम को मिलकर पारिवारिक भोजन। पर इस शांति के बीच एक परछाई भी थी। उनके कर्ज और व्यापार की जटिलताएं जस की तस थीं। नाम ने चमत्कार नहीं किया था, पर उसने मन को सक्षम बनाया था। समस्या को देखने का तरीका बदल गया था। संकट की शाम और गुरु की पुनः आवाज। एक दिन अचानक नगर से आई कड़ी खबर ने उनकी नींद हिला दी। उधार देने वाला आदमी बड़ा ब्याज मांगेगा और अगर न हो सका तो जमीन की नीलामी की नौबत आ सकती है। राघव के भीतर पुराना घबराहट फिर सताने लगा, पर निशा ने उसे थामते हुए कहा, चलो साथ बैठकर योजना बनाते हैं।
वे दोनों रात देर तक बैठकर खाते पीते तरीकों पर चर्चा करने लगे। पर जब लड़ाई बढ़ने लगी, राघव की आंखों में फिर क्रोध चमका और निशा की दिल की धड़कन तेज हो गई। तभी वही आवाज कानों में फिर गूंजी, मत डर, मैं हूं तुम्हारे साथ। इस बार आवाज और भी स्पष्ट और आत्मविश्वासी लगी। निश्चय की ध्वनि ने निशा के भीतर नई शक्ति दी। उसने राघव की आंखों में देखा और बोली, हम भाग नहीं जाएंगे, हम लड़ेंगे, पर शांति से और समझदारी से। राघव ने पहली बार महसूस किया कि यह केवल उसकी पत्नी की हिम्मत नहीं, बल्कि किसी बड़ी शक्ति की छाप है। अगले ही दिन उन्होंने स्थानीय पंचायत के पास जाकर किश्तों के पुनर्वितरण की लिखापढ़ी की मांग की और दीनजान के कुछ रिश्तेदारों से अस्थायी मदद मांगी। कुछ लोग हंसे, पर कुछ ने मदद भी की। किसी ने थोड़ी सी अनाज की देन दी, किसी ने उधार देकर समय दिया। अंततः न केवल पैसे की थोड़ी राहत मिली, बल्कि गांव के कुछ लोगों ने मिलकर राघव को काम की नई सलाह दी, मौसम के अनुसार बीज का मिश्रण बदलने की और ऊंचाई वाले खेतों में कुछ बंड बनाकर रोपाई करने की रणनीति। जब संकट कम हुआ और घर के सदस्य एक दूसरे के पास आए, तब निशा ने महसूस किया कि आवाज ने उन्हें केवल सांत्वना नहीं दी थी, उसने उन्हें प्रेरित किया था कि वे मिलकर व्यवहारिक तरीके से मुश्किल का सामना कर सकें। यह अनुभूति उनके भीतर एक नए विश्वास की नींव बन गई कि कठिन समय में भी यदि मन शांत रहे और कदम सोच समझकर उठे तो राह मिल ही जाती है। सिखाया और साझा किया। निशा ने महसूस किया कि यह शक्ति सिर्फ उनके घर तक सीमित न रहे। उसने प्रतिदिन की ध्यान प्रक्रिया गांव की कुछ औरतों को सीखी। कुछ महिलाएं पहले हंसीं, पर जब उन्होंने अपनी जिंदगी में छोटे छोटे नतीजे देखे, बेचैनी कम हुई। बच्चों की पढ़ाई में मां की शिद्दत बढ़ी, रिश्तों में सौम्यता आई, तो वे भी जुर्माने लगीं। निशा ने प्रतिदिन शाम को गांव के एक पुराने बरस तक खुले कमरे में 15 मिनट का ध्यान कराया। कोई मतलबी लाभ नहीं, सिर्फ चुप्पी और लड़ते लिखते मन को बचाने का अभ्यास। धीरे धीरे कुछ पुरुष भी इसमें शामिल होने लगे। यह एक छोटी सी लहर थी जो गांव के बीच फैलने लगी। नाराजी के स्वर कम हुए और बातचीत में सहानुभूति बढ़ती गई। इस नए चलन ने ग्रामीण बाजार में भी असर डाला। जब दो पड़ोसी के बीच किसी छोटी बात पर कहासुनी होने लगती, तो वे याद दिलाते, भाई शांत हो जाओ, 5 मिनट बैठो। व्यक्तिगत रूप से निशा ने राघव के साथ खेतों के नए प्रयोग किए, छोटे स्तर पर फसलों की विविधता, नए तरीके से सिंचाई का संयोजन और घरेलू बचत की योजनाएं। इन छोटे छोटे प्रयोगों में कामयाबी मिली और आर्थिक रूप में धीमी धीमी सुधार नजर आने लगा। पर साथ ही एक बात स्पष्ट हुई, आवाज ने सिर्फ साहस नहीं दिया था, उसने उनको सोचने की शक्ति दी थी। और सोच के साथ उन्होंने फैसले लिए, बाजार कैसे जाएं, किसे उधार दें और किन्हें रोकना है। यह अनुभूति की किसी आंतरिक मार्गदर्शक की आवाज साथ खड़ी है, उनके रोज की चुनौतियों को हल्का कर रही थी। गांव में अब लोग खुले दिल से उन दोनों की तरफ दृष्टि डालने लगे, कोई ताज्जुब में, कोई कृतज्ञता में। खोया पुराना, मिली नई पहचान। समय के साथ पुरानी पीड़ा फिर छूटी। राघव को अपनी पत्नी की बीमारी और खोने का दुख अक्सर सताता, पर अब वह इसे अपने से अलग रख पाता था। उसने निशा से कहा कि वह उसे दुख की कहानियां सुनाना बंद करे, पर निशा चाहती थी कि वे अपने अतीत को स्वीकार कर सकें। उन्होंने मिलकर एक छोटी पूजा रखी, न कोई धार्मिक दिखावा, बस एक शांत समय जहां वे दोनों दिवंगत के लिए स्मृति रखते और जीवन के प्रति कृतज्ञता जताते। उसी शाम जब वे घर के बरामदे पर बैठे, हवा में ठहराव था और नदी की सरसराहट में कुछ नया सा संगीत था। फिर वही आवाज आई, मत डर, मैं हूं तुम्हारे साथ। पर इस बार यह और भी मिलनसार और गर्मजोशी भरी लग रही थी। निशा ने समझा कि यह आवाज अब केवल संकट में सहारा न दे रही थी, बल्कि उनके जीवन को नई पहचान दे रही थी। लोग अब उन्हें वो दंपत्ति कहने लगे थे जिसने मुश्किल में साथ दिया और गांव के लिए उदाहरण बन गया।
लेकिन उनके आगे भी चुनौतियां थीं। बच्चों का भविष्य, बीज और बारहमासी ऋण, पर अब उनके पास एक आंतरिक साधन था जो उन्हें गिरने नहीं देता था। एक साल बाद जब फसल की कटनी शुरू हुई, अचानक एक आग की घटना ने खेत के किनारे कुछ गोदाम जला दिए। यह आग मुश्किल से लगी, पर आगबाजी का डर और आसपास के लोगों की भड़ास दोनों ने राघव और निशा को हिलाकर रख दिया। आग बुझाई गई पर नुकसान हुआ। इसी बीच बैंक से भी एक कड़ा पत्र आया, अगली किश्त बकाया है। उस रात राघव का गुस्सा और भय दोनों उफान पर थे। निशा ने फिर मन की ओर ध्यान लगाया, और वह आवाज जो अब उनके साथ रोज का साथी बन चुकी थी, फुसफुसाई, मत डर, मैं हूं तुम्हारे साथ। इस बार निशा को पता चला कि डर को नमस्कार कर उसे एक तरफ रखने का तरीका क्या है, समझदारी और त्वरित व्यावहारिक कदम। अगली सुबह उन्होंने बैंक से बात करके पेमेंट प्लान रिकैशुलेशन की मांग की, पड़ोसियों के साथ मिलकर छोटे छोटे गोरख धंधों से कुछ पैसे आमदनी करने का रास्ता निकाला और स्थानीय सामुदायिक कोष में आवेदन दिया। काम मुश्किल था पर मन शांत था। यही आवाज उन्हें बोलती जैसे कोई पुराना मित्र की, तुम अकेले नहीं हो। और यह बात उन दोनों के कदमों को टिकाऊ बनाती रही। सहयोग और समुदाय की ताकत। गांव के लोगों के साथ संबंध अब गहरे हुए। पहले जो लोग सिर्फ नजरअंदाज करते थे, अब वे हाथ बढ़ाकर मदद करते। इस बदलते रवैये का सबसे बड़ा कारण निशा और राघव का दायित्वपूर्ण व्यवहार था। वे अपनी मजबूरी को दूसरों के सामने सीखने लायक बता रहे थे और साथ ही दूसरों की मदद को स्वीकार कर रहे थे। कई बार गांव के किसान युवकों ने उनकी फसल की कटनी में मदद की, कुछ महिलाओं ने घर के काम में हाथ बंटाया। इस सहयोग ने केवल फिजिकल काम कम नहीं किया बल्कि मनोबल भी बढ़ाया। एक रात गांव में सभा बुलाई गई जहां सबने मिलकर एक छोटा सा चैरिटी कोष बनाया ताकि किसी भी जरूरतमंद को आपातकालीन मदद मिल सके। निशा ने वहां चुपचाप कहा, जब विश्वास टूटता है, एक छोटी आवाज भी हमें जोड़ सकती है। लोग धीरे धीरे यह मानने लगे कि सामूहिकता में शक्ति है, और जो आवाज निशा सुनती है वह केवल उसकी नहीं, वह उन सब की भी आंतरिक प्रेरणा है। भीतर की परीक्षा और बाहरी घेराबंदी। जब चीजें सुधरने लगीं, कुछ लोग फिर ईर्ष्या से भरे प्रहारों के साथ आए। किसी ने कहा कि यह सब दिखावा है, किसी ने पुराने आरोप फिर उठा दिए। समाज के इन पहलुओं ने निशा और राघव के धैर्य की और परीक्षा ली। निशा ने महसूस किया कि आवाज का असली अर्थ केवल संकट में सांत्वना नहीं, बल्कि सतत सत्यता और धैर्य का पालन कराना भी है। उसने और राघव ने हर आरोप का सामना शांति से किया, बगैर किसी हिंसा के, और लोगों को अपने बदलते चरित्र से जवाब दिया। यह समय उनके लिए आंतरिक मजबूती का काल बन गया। नई शाखाएं, नई उम्मीदें। समय के साथ खेत फिर हरे भरे हुए। नन्हे नन्हे पौधे उनकी मेहनत और सही निर्णय का परिणाम थे। बच्चों की हंसी घर के आंगन में गूंजने लगी। निशा और राघव ने स्थानीय स्कूल में बच्चों के लिए एक छोटी लाइब्रेरी की शुरुआत की और गांव में मेलजोल के लिए कुछ सांस्कृतिक शामें आयोजित कीं। यह सब एक छोटी सी आवाज से आरंभ हुआ था, पर अब गांव में वह आवाज प्रेरणा बन चुकी थी। निशा को अब स्पष्ट दिखता कि गुरु की आवाज का मूल अर्थ था भीतर का साहस जगाना ताकि बाहर की दुनिया से सामना किया जा सके। शांति का नया दिन। कई वर्षों के बाद जब दोनों वृद्ध होते चले गए, वे अक्सर बरामदे पर बैठे और नदी की मुलायम ध्वनि सुनते। निशा के होठों पर वही मुस्कान थी जो पहली रात आवाज सुनने पर आई थी। उसने एक दिन राघव से कहा, मुझे याद है जब मैंने पहली बार सुना, मत डर, मैं हूं तुम्हारे साथ। उस समय मैंने सोचा था कि यह सिर्फ किसी की कल्पना है, पर अब मैं जानती हूं यह वास्तविकता है। यह वह शक्ति है जो हमारे भीतर आई और हमें जीना सिखाया। राघव ने उसकी हथेलियों को थामा और कहा, हमने हार नहीं मानी, इसलिए यह सब संभव हुआ।
और उस आवाज ने हमें हमेशा याद दिलाया, हम अकेले नहीं हैं। स्वीट वाटर की लहरें धीरे धीरे बहती रहीं, पर उनके जीवन में बहार आ चुकी थी, न केवल फसल में बल्कि दिल में भी। गांव के लोग अब उन्हें आदर की नज़र से देखते और कई लोग उन दोनों की कहानी सुनकर अपनी कठिनाइयों में धैर्य लाते। जिस दिन निशा ने अंतिम बार खुले आसमान के नीचे बैठकर आंखें बंद की, वह मुस्कुराई और भीतर से वही शब्द आए, मत डर,